Hello friends, let's continue with the last topic that we were discussing. The topic that we were discussing was about the expansion of ideas. Children, we discussed related to the icebreakers, right? So अलग अलग ideas देखे थे हम लोगों ने जो word season से relate करते हैं. Then I also told you about a particular season, about the monsoon season, and then those characteristics, children, that we had discussed. Achha, if you remember, I just told you about one homework, right? Any proverbs associated with the word season. So, aap bhi try kar sakte ho. Make hay while the sun shines. If example, no season comes without a fruit. Right? Aise kuch proverbs hote hain, chalo jo word season se relate karte hain. Achha, then I went on to discuss, children, some some topics which were related to view and counter view. तो view counter view से related कुछ topics हमने discuss किए थे कि junior colleges में sports essential है क्या, या for example are college elections essential in junior colleges, cell phones is a need of the times, and should the earn and learn concept should be made mandatory या फिर compulsory for the students. Children, that's what we discussed in the last lecture. Today's lecture we will just try to understand, children, ki what exactly is this expansion of ideas and how can it be attempted, children. Achha. Generally, children, if you are talking about the exams, agar aap exams ki baat kar rahe ho, to exams mein aapko koi bhi ekat proverb, ekat idiom, ekat phrase diya jayega, and then, children, you will be asked to write a paragraph on that. एनीथिंग चिल्ड्रन, जैसे कि लास्ट टाइम मैंने आपको बोला था कि वी ईट टू लिव एंड नॉट लिव टू ईट, एंड देन दे आस्क यू राइट अ पैराग्राफ ऑन दिस. तो चिल्ड्रन, वी नीड टू एलैबोरेट दिस आइडिया एंड कन्वर्ट इट इनटू अ पैराग्राफ, देन चिल्ड्रन दैट विल बी नोन एज एक्सपांशन ऑफ आइडियाज. अभी एक्सपांशन ऑफ आइडियाज का पूरा जो कॉन्सेप्ट है, चिल्ड्रन, आई विल जस्ट टेल यू हाउ टू राइट अ पैराग्राफ from a small sentence, how we can convert it into a paragraph of almost one or two pages. Children, the paragraph, jaise aap paragraph start karte ho, to first of all we need to understand ki paragraph exactly hota kya. To paragraph is necessarily a series of connected sentences. Kya bola chalo, a paragraph is necessarily a series of connected sentences. So बहुत सारे sentences को जब आप connect करके उस ideas को arrange करते हो, तो automatically, children, will be known as a paragraph. अच्छा, and it develops into one topic sentence. तो topic के से related ही sentences रहेंगे उसमें. Now you will feel like, sir, what exactly is a topic sentence? Topic sentence क्या होता है? तो children, in order to understand what is a topic sentence, it's mentioned here, and what have they mentioned? कि topic sentence का मतलब होता है चलो, it's a subject, a proposition, or a statement which is expressed in a sentence. And a good topic sentence is a brief and encapsulates the central theme. मतलब क्या होता है चलो, कि एक ही sentence रहे होता है चलो जो पूरे के पूरे पैराग्राफ के थीम को एक्सप्लेन करेगा, राइट? हाँ, तो सपोज ले फॉर एग्जांपल, चिल्ड्रन, आइडियली इट इज रिटन इन थ्री पार्ट्स, वी कैन से तीन अलग अलग पार्ट्स में हम लोग पैराग्राफ राइटिंग कर सकते हैं. द फर्स्ट वन चिल्ड्रन, दैट्स नोन एज इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ आता है. देन चिल्ड्रन, वी हैव गॉट द मेन कंटेंट, दैट इज कॉल्ड एज द कोर कंटेंट, और उसके बाद में कुछ लोग विल बी राइटिंग व्हाट्स नोन एज अ कंक्लूडिंग पैराग्राफ. सो अलॉन्ग विद दैट चिल्ड्रन, सी, और वो जो टॉपिक सेंटेंस है उसको हम लोग पैराग्राफ से कभी हटा नहीं सकते, क्योंकि वो एक ऐसा सेंटेंस रहता है चिल्ड्रन, विच इज एक्चुअली, जैसे कि मैंने बोला ना, लाइक ईट टू लिव एंड नॉट लिव टू ईट, तो दैट इज कॉल्ड एज अ टॉपिक सेंटेंस ना. हाँ, तो उसको आप कभी मतलब इग्नोर नहीं कर सकते. अभी ये एंटायर पैराग्राफ चिल्ड्रन विच वी आर गोइंग टू राइट, तो उसके तीन पार्ट होते हैं, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया. तो उसमें से सबसे पहला जो पार्ट आता है चिल्ड्रन, इट विल बी नोन एज अ इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ. व्हेनेवर यू गो टू राइट अ पैराग्राफ, मतलब जब आप कुछ एक्सपांशन ऑफ आइडियाज करोगे, तो द क्वेश्चन अराइजेस चिल्ड्रन की, लाइक हाउ
will I introduce that paragraph to the children, if to anyone who is reading it out, we can say. अच्छा, सबसे पहली बात बच्चे लोग कि a good paragraph will always be associated with a topic sentence, either at the beginning, in the middle or the at the end. मतलब बच्चे लोग आप जो कुछ भी लिख रहे हो, शुरुआत में हो, बीच में होगा बच्चे लोग, at the end होगा, लेकिन आप जो कुछ भी लिखोगे उस टॉपिक सेंटेंस से रिलेट करेगा. जैसे कि इफ यू आर मेंशनिंग समथिंग लाइक यू नो क्लेनलीनेस इज नेक्स्ट टू गॉडलीनेस, ये आपका टॉपिक सेंटेंस है. तो बच्चे लोग आप जितने भी सेंटेंसेस बनाओगे नेसेसरीली चिल्ड्रन दे शुड बी एसोसिएटेड विद द टॉपिक सेंटेंस. तो कहीं पे भी आप उसका कनेक्टिविटी नहीं छोड़ोगे, दैट शुड ऑलवेज एसोसिएटेड विद द टॉपिक सेंटेंस. अच्छा, नाउ देयर इज, हाँ तो ये पहली बात हो गई चिल्ड्रन, क्या कि ऑल द पैराग्राफ्स शुड नेसेसरीली बी एसोसिएटेड विद द टॉपिक सेंटेंस. सेकेंडली चिल्ड्रन, इज अ वर्ड दैट दे हैव यूज्ड हियर दैट्स कॉल्ड अ सिंबलिज्म, और द आइडिया शुड बी क्लियरली अंडरस्टूड. मतलब आप जो सिंबल्स यूज करते हो वो सामने जो भी पढ़ेगा आपका पैराग्राफ, चिल्ड्रन ही शुड बी एबल टू अंडरस्टैंड इट इन अ मैनर विच इज एज सिंपल एज पॉसिबल, वी कैन से चिल्ड्रन. जब भी आप लिटरल मीनिंग को बताने के लिए जाते हो, मतलब आपको एक्चुअली जो बताने का है, कभी कभी हम लोग चलो सिंबल्स यूज करते हैं ना, या फिर वी ऑल्सो यूज मेटाफर्स जो एक फिगर ऑफ स्पीच आता है. हाँ, तो आई थिंक लाइक फॉर एग्जाम्पल वेर एवर वी रिक्वायर दैट द लिटरल सिंबॉलिक एंड मेटाफरिकल मीनिंग्स नीड टू बी गिवन. नाउ टू एक्सपांड एन आइडिया द फोकस शुड बी ऑन वर्ड्स ऑफ एक्सप्रेशन of thoughts which are put forth the hidden meaning or deeper thought behind the given idea. Abhi aap baat kar lo na bachcho log, jaise ki maine bola eat to live not live to eat, to bachcho log uska jo hidden meaning hai uska actual matlab kya hota hai, uska deeper thought kya hota hai, bachcho log ek sentence ke andar jaake hum log kya kya samajh sakte hain. Maine isse ke liye early to bed early to rise makes a man healthy wealthy and wise, so that means children like you need to go deeper into the meanings of that particular sentence. And one more thing children, in short jo idea aapko diya hua hai, that is called children the given idea needs to be well evaluated and interpreted accordingly. Matlab bachcho log ek chota sa sentence rahega jo aapko bahut acche se interpret karna padta hai usko. Abhi dekho bachcho log cleanliness is next to godliness, ek chota sa sentence aap imagine karna ki usko kitna evaluate karna padega bachcho log, aap usko kitna interpret karoge aur usse related bahut sare ideas generate karke bachcho log fir aap uska ek paragraph writing karte ho, right? Acha, now the question arises children ki like jaise aap introductory paragraph khatam karoge, as soon as you end the introductory paragraph, then children we go to mention what is the core content. Core content ka matlab kya hota hai, the main paragraph children. So here we come children regarding the core content of the paragraph. Sawal ye aata hai ki like what you should be maintaining in the core content. Acha, when you are trying to elaborate various aspects of the idea, elaborate ka matlab kya hota hai bachcho log, clarify we can say, क्लियर करना. अच्छा, एक आइडिया आपको दिया है, आप उसको एलैबोरेट कर रहे हो, तो वी नीड टू पे अटेंशन टू द फॉलोइंग पॉइंट्स और वी नीड टू कंसीडर द फॉलोइंग पॉइंट्स जब भी आप कोर कंटेंट लिखोगे. अच्छा, तो सबसे पहला जो पॉइंट यहाँ पे आपको दिया गया है चिल्ड्रन, व्हाट डज दैट से, इट सेज एक्सप्लोर पर्सपेक्टिव्स. पर्सपेक्टिव मतलब उसके हर एक एंगल को आप कंसिडर करोगे जो भी सेंटेंस दिया गया है. अच्छा, फिर आप इंस्टेंसेस यूज कर सकते हो. इंस्टेंसेस का मतलब क्या होता है बच्चे लोग, दे आर समथिंग रिलेटेड टू द एग्जांपल्स देने का. एक छोटा सा आप स्टोरी भी बता सकते हो विच आर नोन एज द एनेक्डोट्स. अच्छा, एंड देन सपोज चिल्ड्रन वी कम अक्रॉस, आप अपना खुद का कुछ एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हो. यस, वो किसी और का एक्सपीरियंस हो सकता है चिल्ड्रन, और इट कुड ऑल्सो बी योर ओन पर्सनल एक्सपीरियंस, राइट? अच्छा, तो सपोज एवरीवेयर चिल्ड्रन, जैसे कि हम लोग बोलते हैं अर्ली टू बेड अर्ली टू राइज मेक्स अ मैन हेल्दी वेल्दी एंड वाइज, ऐसे कथ फॉर एग्जाम्पल की लाइक वी हैव अ सेइंग दैट वे ना. हाँ, तो आप उसके अलग अलग पर्सपेक्टिव बता सकते हो कि लाइक व्हाट हैपेंस व्हेन यू वेक अप लेट, व्हाट आर द एडवांटेजेस दैट यू डिराइव व्हेन यू वेक अप अर्ली. आप इंस्टेंसेस दे सकते हो, कोई एग्जाम्पल्स देना, फॉर एग्जाम्पल की लाइक न्यूज पेपर वाला रहता है, डॉक्टर्स एंड ऑल, कुछ एनेक्डोट्स भी देख सकते हो.
आप अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बता सकते हो कि कैसे आप से एक दिन लेट उठ गए थे और फिर आगे जाके कितना कंफ्यूजन तैयार हुआ था. यस यू कैन शेयर आउट दैट चिल्ड्रन. द नेक्स्ट पॉइंट चिल्ड्रन विच इज वेरी इंपॉर्टेंट विच सेज दैट देयर शुड बी यूनिटी एंड क्लैरिटी ऑफ थॉट्स. कहीं पे भी ऐसे नहीं लगना चाहिए कि आप सब कुछ जम्बल्ड अप करके कुछ पैराग्राफ तैयार करो. नो, दे शुड बी ऑल यूनाइटेड एंड दे शुड बी फोकसिंग टुवर्ड्स दैट मेन आइडिया. एंड वॉट एवर थॉट्स यू आर एक्सप्रेसिंग चिल्ड्रन, तो वो थॉट्स क्लियर होने चाहिए. मतलब सामने वाले को कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि लाइक ही शुड नॉट बी जम्बल्ड अप. दे शुड नॉट बी कॉम्प्लेक्स चिल्ड्रन, दे शुड बी क्लियर सिंपल एंड यूनाइटेड वी कैन से. अच्छा, आफ्टर दैट चिल्ड्रन वेन यू कम टूवर्ड्स द थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट, मेंटेन कोहेरेंस. कोहेरेंस का मतलब होता है, चलो अगेन यहाँ पे क्लैरिटी. अच्छा, दो अलग अलग पॉइंट्स के बीच में आपको लॉजिकल लिंक मेंटेन करना है. अच्छा, जैसे कि दो अलग अलग सेंटेंसेस, दिस शुड नॉट बी अपार्ट इन द सेंस कि लाइक एक सेंटेंस किसी और बात से रिलेट करा है, उसके आगे का सेंटेंस आप कुछ और ही बता रहा हूं. नहीं, दे शुड बी ऑल बेसिकली ज्वाइन विद सम कंजंक्शंस, वी कैन से डिस्कोर्स मार्कर, जो दो आइडियाज को ज्वाइन करेगा. अच्छा, कंजंक्शन आप यूज कर सकते हो, एंड बट और इफ अनलेस, राइट. अच्छा, कंजंक्टिव फ्रेजेस भी होते हुए चलो जो ज्वाइन किए जाते हैं. एंड इन ईच पैराग्राफ और पॉइंट यू सपोर्ट द सेंट्रल आइडिया. मतलब कहीं पे भी आपको उस मेन आइडिया से भटकना नहीं है चलो, बट प्रोपोर्शन ऑफ स्पेस शुड बी केप्ट इन माइंड. अच्छा, व्हाट इज प्रोपोर्शन ऑफ स्पेस? प्रोपोर्शन ऑफ स्पेस का मतलब होता है चलो मोर इंपॉर्टेंट आइडियाज. ओके, दिस शुड बी गिवन मोर स्पेस. एंड इफ देर आर सर्टन आइडियाज विच चिल्ड्रन विच आर लेस इंपॉर्टेंट, देन ऑटोमेटिकली दिस आइडिया शुड बी गिवन लेस स्पेस. समझा? इसको बोलते प्रोपोर्शन ऑफ स्पेस. आपको लगता है ये आइडिया बहुत इंपॉर्टेंट है, आप उसको ज्यादा डिस्कस करना. आपको लगता है ये आइडिया लेस इंपॉर्टेंट है, आप उसको थोड़ा कम डिस्कस करोगे. देन द प्रोपोर्शन ऑफ एम्फेसिस. एम्फेसिस मतलब इंपॉर्टेंस, इफ स्ट्रेसिंग इज एन इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट. और इसका सिंपल मीनिंग क्या होता है बच्चों, कि जो मेन प्रिंसिपल सब्जेक्ट है इन प्लेस ऑफ प्रोमिनेंस थ्रू आउट द पैराग्राफ. अवॉइड टू मेनी आइडियाज. ज्यादा आइडियाज देने की जरूरत नहीं है. कीप देम सिंपल, क्लियर एंड इंपॉर्टेंट. एंड रिमेंबर दैट दिस इज द मोस्ट क्रिएटिव पार्ट टू डेमोन्स्ट्रेट योर लैंग्वेज स्किल्स. तो आप लैंग्वेज में कितने स्किल्ड हो ये अगर आपको बताना है, तो ऑटोमेटिकली चिल्ड्रन यू कैन मेक यूज ऑफ दिस पैराग्राफ राइटिंग. एंड इट टेल्स यू चिल्ड्रन हाउ क्रिएटिव यू कैन बी. और एक छोटे से आइडिया को आप कितना एक्सप्लोर कर सकते हो बच्चों, इस टॉपिक से आपको वो बात पता चल जाएगी. अच्छा, देन द थर्ड एंड द लास्ट पैराग्राफ चिल्ड्रन विच कम्स टूवर्ड्स व्हाट्स नोन एज कंक्लूजन. अभी जैसे आप कंक्लूजन की बात करते हो, एट द एंड वी नीड टू सम अप, ओके, सुटेबली विद स्ट्रॉन्ग एंड रेलेवेंट पॉइंट. एंडिंग में आप ऐसा कुछ पॉइंट यूज कर सकते हो बच्चों की लाइक जो पढ़ने वाला रहेगा ना, ही शुड बी लॉस्ट इन थॉट्स, वी कैन से कि लाइक वो तुम्हारे टॉपिक के बारे में सोचता रहेगा. कभी कभी आपने मूवीज को देखा रहेगा एंड में, मतलब व्हेनेवर यू सी एनी पर्टिकुलर मूवी चिल्ड्रन, कोई भी मूवी देखो, एक मूवी आया था गच ने, एट दी मतलब फॉर एग्जाम्पल लाइक दैट हीरोइन डाइज ना. अच्छा, आपको लगता है नहीं मरना चाहिए था उसको, वी डोंट लाइक दोस ट्रेजेडीज, लेकिन फिर उसकी वजह से फिर पता है थिएटर के बाहर जाने के बाद भी आप उसके बारे में सोचते रहते थे. मराठी मूवी विच केम अप सैराट, एंड यू सी जो भी दो प्रोटैगोनिस्ट थे बच्चों, मेन एक्टर एंड एक्ट्रेस, उनको दे वर किल्ड एट द एंड. आपको लगता है अरे नहीं मरना चाहिए था ना. हाँ, लेकिन अगर वो नहीं मरते फिर शायद आप ज्यादा देर के लिए याद नहीं रखते थे, बिकॉज दे डाई थिएटर से बाहर मुंह लटका के लोग जाते हैं, फिर आई थिंक इट गेट स्टक इन योर माइंड चिल्ड्रन. अच्छा, फिर बच्चों अंदर भी आप बहुत सारे प्रोवर्ब्स को यूज करोगे. एंडिंग में तो यूज करना ही है जिसका मीनिंग सिमिलर होगा, ओके, विद द टॉपिक सेंटेंस वी कैन से. द गिवन वन इज टिट फॉर टैट. यू मे सम अप यूजिंग अनदर सिमिलर वन, दैट इज रीप एज यू सो. टिट फॉर टैट मतलब जैसे करोगे वैसे भरोगे. तो और एक कहावत आती है बच्चों जिसको हम लोग बोलते हैं रीप एज यू सो, मतलब वही जैसे बोओगे वैसे पाओगे. तो आपने नोटिस किया यहाँ पे जो दोनों भी प्रोवर्ब्स यूज किए गए ना चिल्ड्रन, दोस प्रोवर्ब्स आर एक्चुअली रिलेटेड वी कैन से. ओके, सो आई थिंक दैट्स इट. सो डिड यू अंडरस्टैंड चिल्ड्रन, व्हेनेवर यू गो फॉर एनी पर्टिकुलर पैराग्राफ राइटिंग यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट वी गिव एन इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ. आफ्टर गिविंग एन इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ द सेकेंड थिंग दैट वी शुड नॉट फॉरगेट इज द कोर कंटेंट. और फिर आता है चलो
the concluding paragraph, right? So this children forms basically what is known as the paragraph writing and the different ideas, we can say, children. Okay, so here key, जैसे हम लोग आइडियाज को एक्सपांड करने के लिए जाएंगे तो वी नीड टू अंडरस्टैंड कि कैसे एक आध एग्जाम्पल ले सकते हम लोग. यस, सो की पॉइंट्स फॉर एक्सपांशन ऑफ आइडियाज, एक एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं आपको. यहां पे क्या लिखा है देखो, लव thy नेबर एज thy सेल्फ. लव thy नेबर, thy मतलब बच्चे लोग योर, तब अपने पड़ोसी से उतना ही प्यार करोगे जितना आप खुद से करते हो. वो वाला प्यार नहीं बच्चे लोग आपके मन में जो आता है, दिस इज समथिंग टू रिलेटेड टू नेबरली लव, दैट इज पड़ोसी धर्म बोलते हैं. ठीक है, अभी एक आध की पॉइंट आप यूज करोगे, जैसे कि आप क्या बोल सकते हो, वी शुड लव अदर्स एज वी लव आवरसेल्व्स, मतलब जैसे हम लोग खुद से जितना प्यार करते हैं उतना ही प्यार हम लोगों को दूसरे लोगों को कंसर्न दिखानी है, उतना ही केयर दिखाना है दूसरे लोगों को. इसका लिटरल मीनिंग क्या होता है बच्चे लोग, कि आपको दूसरे लोगों का कुछ अच्छा करके प्लेजर मिलना चाहिए, प्लेजर इन अदर्स वर्चूज. एंड टू लव मीन्स टू ओवरलुक द फॉल्ट्स, किसी का गलती हो रहा है बच्चे लोग, किसी ने कुछ अच्छा काम किया है, अच्छा दूसरे लोगों को माफ करना और खुद को भी माफ करना, तो इसका एक्चुअल मतलब वो होता है, लव द नेबर एज दाई सेल्फ. सो इट मीन्स चिल्ड्रन देयर शुड फाइंड सम हैप्पीनेस इन अदर पीपल्स हैप्पीनेस. अच्छा, बाकी लोगों की गलतियों को आप नजरअंदाज करो, उनकी अच्छाइयों को देखो, दूसरे लोगों को माफ कर देना और खुद को भी माफ कर दो, इट्स द ब्रॉडर मीनिंग वी कैन से. अच्छा, इसी एक ही सेंटेंस के अलग अलग कॉन्सेप्ट्स को हम लोग कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं, देखो द डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ द टॉपिक सेंटेंस, इट्स एक्चुअली रिलेटेड लाइक दिस. सबसे पहली बात बच्चे लोग, वी शुड लव ह्यूमन बींग्स. क्या बोला, वी शुड लव ऑल द ह्यूमन. व्हाई? Because God has created every human being in His own image. Matlab children, if you look at God, okay? And now, obviously, for example, you might not be able to look. And if you look at man or woman, तो बच्चों भगवान ने इन दोनों को जब बनाया तो automatically what He has done, children, you know, He has created them in His own image. तो वेन यू ट्रीट अदर पीपल यू शुड ट्रीट देम विथ लव, वी कैन से, सबसे पहली बात है. एंड लव चिल्ड्रन इज द फंडामेंटल और मोस्ट इंपॉर्टेंट नेसेसिटी ऑफ जॉय गुडनेस प्लेजर, मतलब अच्छा ये बच्चे लोग कब आती है, जब आप एक दूसरे को प्यार दिखाओगे तब. लव एंश्योर्स पीस एंड हार्मनी, जहां पे लोग एक दूसरे से प्यार के साथ पेश आएंगे तो वहां पे बच्चे लोग हिंसा या फॉर एग्जाम्पल लाइक वायलेंस, ओके, ये सब चीजें होगी नहीं, तो ऑटोमेटिकली देयर शुड बी पीस एंड हार्मनी, वी कैन से. अच्छा, लव क्रिएट्स बॉन्डिंग, लोगों के बीच में बच्चे लोग बॉन्डिंग होता है, दे आर अटैच्ड टू वन अनदर चिल्ड्रन, वी कैन से. एंड लविंग समवन इज प्रोटेक्टिंग देम फ्रॉम हार्म, किसी को नुकसान मत पहुंचाओ, आप उनके हक के लिए लड़ोगे. एंड वेरी इंपॉर्टेंटली, अन्याय के खिलाफ आप मेहनत करोगे. अच्छा, अभी बच्चों एक कोर कंटेंट होता है, सवाल याद है कि लाइक हाउ आर वी गोइंग टू कंक्लूड दिस पैराग्राफ. अच्छा, जस्ट इमेजिन चिल्ड्रन कि लाइक अगर हर एक व्यक्ति ने ये जो प्रोवर्ब हमने अभी बोला है, कौन सा, लव योर नेबर, अगर इसको सब लोग फॉलो करेंगे तो आप सबको पता है कि दुनिया ना विल बी, मतलब दुनिया में आपको बहुत सारा पेशेंस, ओके, लोग एक दूसरे को बर्दाश्त करेंगे, टॉलरेट करेंगे, अच्छा समझ के लेंगे, अंडरस्टैंडिंग रहेगा बच्चों लोग, कम्युनिकेशन अप्रिसिएट करने का, एंड वेरी इंपॉर्टेंटली चिल्ड्रन, पीपल विल बी यूनाइटेड. एंड इन फैक्ट चिल्ड्रन वी कैन से दिस एंटर, एक छोटा सा थॉट इस पूरे ह्यूमन हिस्ट्री को बदल सकता है. व्हेन वी लव ईच अदर वी टेक प्लेजर इन ईच अदर्स अचीवमेंट्स, जब आप दूसरे को प्यार दिखाओगे तो उसके कामयाबी पे आप खुश हो जाओगे, आप साथ में मिलके काम करोगे ना, विल बी वर्किंग टूगेदर, विल बी एबल टू अचीव सम हार्मनी, मतलब वी स्टे डिफरेंट कम्युनिटी चिल्ड्रन व्हेन दे स्टे टूगेदर विदाउट फाइंडिंग एनी डिफरेंस, दैट्स कॉल्ड हार्मनी, पीस यानी शांति होती है. एंड वी कैन सस्टेन द यूनिवर्स, मतलब दुनिया को हम लोग और ज्यादा सस्टेनेबल और ज्यादा परमानेंट बना सकते हैं, राइट. अच्छा, ये कौन से आइडिया को एक्सपांड किया गया बच्चे लोग, लव दाई नेबर एज दाई सेल्फ, तो
तो आपने देखा उसको कैसे हमने एलैबोरेट किया हुआ है. दिस वन मोर चिल्ड्रन दैट्स डन फॉर यू हियर, तो आप उसको भी थोड़ा सा एनालाइज करके देख सकते हो तो आपको ज्यादा अच्छे से आइडिया आएगा. तो मैं बाद में आप लोगों को और भी कुछ टॉपिक्स बता सकता हूँ जिसको आप एलैबोरेट करने के लिए ट्राई कर सकते हो, मतलब यू शुड बी एबल टू ट्राई इट आउट देयर. अच्छा, नाउ कमिंग हियर चिल्ड्रन, वी हैव गॉट वन मोर टॉपिक टू एनालाइज हियर, दैट इज ट्रैवल broadens the mind. क्या दिया हुआ है? Travel broadens the mind. अच्छा, ये छोटे से thought को आपने देखा उन्होंने तीन paragraphs में convert करा के दिया यहाँ पे. Children, this will be obviously known as the introductory paragraph. फिर इसको हम लोग क्या बोलते हैं? Core content करके बोलेंगे इसको. And children, very importantly, this is something related to conclusion. इसको आप क्या बोलोगे? Conclusion. ट्रैवलिंग ब्रॉडन्स द माइंड, मतलब जितना ज्यादा ट्रैवल करोगे आप बच्चों, आपका माइंड उतना ही ब्रॉड होगा. ब्रॉड मतलब साइज में नहीं बच्चों, तो विल बिकम मोर ओपन माइंडेड. वी कैन से क्या क्या लिखा है देखते जरा, स्टार्टिंग कैसे किया है देखो. अगर आपको सबसे बेस्ट एजुकेशन चाहिए ना बच्चों, तो ट्रैवल करना, क्योंकि अपने आजू बाजू वाले एनवायरमेंट से जब हम लोग सीखना चालू करेंगे तो इट इज द मोस्ट इफेक्टिव फॉर्म ऑफ लर्निंग. Children, this world should be like a school for us. This world should be like a playground where we go, we explore out things, and it can keep on broadening our mind, we can say, children. Imagine karna, agar aapko pura ka pura zindagi ek hi jagah pe bitani hoti thi, to matlab kya hoga pata hai? You are like the proverbial frog in a well. Aapne dekha yahan pe inhone ek proverb use kiya, frog in a well. एक फ्रॉग बच्चे लोग जो है कुएं के अंदर रहता है तो उसके लिए लगता है कि हाँ ये मेरी दुनिया है करके. जब वो बाहर आएगा बच्चे लोग, देन यू विल अंडरस्टैंड कि लाइक अरे ऐसी बहुत सारी दुनिया यहां पे भरी हुई है. बट फॉर दैट वी नीड टू ट्रैवल आउट ऑफ योर होम, वी कैन सी चिल्ड्रन. अच्छा, एंड वेरी इंपॉर्टेंटली, इफ यू डोंट ट्रैवल देन यू आर गोइंग टू बिकम वेरी नैरो माइंडेड, क्योंकि यू विल नेवर अंडरस्टैंड चिल्ड्रन व्हाट इज द वर्ल्ड आउटसाइड. बाहर की दुनिया क्या है ये तो आपको कभी समझ में नहीं आएगा, मतलब यू विल नॉट अंडरस्टैंड. जो लोग बोलेंगे उसके ऊपर आप विश्वास करोगे? अच्छा, देयर इज नो डाउट दैट ट्रैवलिंग ब्रॉडन्स द माइंड एंड एनलिवेंस द स्पिरिट. तो सीधी सी बात है बच्चों के लिए, आप जितना ज्यादा ट्रैवल करोगे आपका माइंड उतना ही ब्रॉड होगा, और आपका जो स्पिरिट होता है बच्चों, इट्स योर एंथुसियाज्म, वी कैन से चिल्ड्रन, इट विल बिकम वेरी लाइवली. आपने देखा कितना कैची पैराग्राफ बनाया, देखो. अच्छा, सेकेंड वाले जो कोर कंटेंट में, अपार्ट फ्रॉम व्यूइंग ऑफ नेचुरल एंड हिस्टोरिकल साइट्स, जब आप घूमने के लिए बाहर निकलोगे तो आप नेचुरल चीजें देखोगे, बहुत सारी ऐतिहासिक चीजें आप देखोगे, लेकिन ट्रैवलिंग विल ऑल्सो एनेबल अ पर्सन टू मीट डिफरेंट पीपल. इमेजिन करना मतलब आप कितने सारे लोगों से मिलोगे, उनके रीति रिवाज, हाँ वो लोग ड्रेसिंग कैसे करते हैं, उनका कल्चर क्या है, वो लोग कौन सी भाषा बोलते हैं, और ये हर एक चीज को आप बहुत नजदीकियों से देखोगे चिल्ड्रन. And meeting different people makes a person broad-minded and tolerant. आपको लगता है कि लाइक कभी कभी पता है हम लोगों के मन में किसी के लिए बहुत नफरत होती है, और फिर जब आप उनसे मिलते हो, उनसे बात करते हो, तो फिर आपको पता चलता है कि अरे मैं गलत सोच रहा था इन लोगों के बारे में, एंड देन यू बिकम टॉलरेंट. अच्छा, ट्रेवलिंग ब्रिंग्स पीपल क्लोजर एंड ब्रॉडन्स वंस आउटलुक. लोग नजदीक आएंगे बच्चे लोग यहाँ पे, ओके, मतलब फॉर एग्जाम्पल, एंड एट द सेम टाइम उनका आउटलुक बच्चों और ज्यादा ब्रॉड होगा. आपके मन में बच्चों जो भी प्रेजुडाइस होता है ना, प्रेजुडिस मतलब आप किसी व्यक्ति के बारे में आपने पहले अपने दिमाग में एक गलत बच्चों इमेज बना के रखा है कि हाँ ये इंग्लिश लोग ऐसे ही, मतलब फॉर एग्जाम्पल वी कैन से दे आर वेरी एरोगेंट, वी कैन से. तो क्या पता बच्चों, आप कभी ट्रैवल करने के लिए इंग्लैंड में गए, वहां पे आप लोगों से मिले, और फिर आपको पता चला लाइक हाउ नाइस दे आर. जब इंग्लैंड के इंडिया के एयरपोर्ट पर जब आप लाइन में खड़े थे, फिर आपने देखा कि लाइक वहां पे भी लोग, मतलब सबको आगे भागना ही होता है. जब आप इंग्लैंड में एयरपोर्ट पे खड़े थे, आपके पास आपके साथ में आपका छोटा बच्चा था, और जैसे आप लाइन में खड़े थे, कोई आता है आपको बोले कि सर यू डोंट हैव टू स्टैंड इन अ लाइन, आइए आपको यहाँ पे डायरेक्टली अंदर जाने को मिलेगा क्योंकि आपके साथ में छोटा बच्चा है. अभी आपने जो सोचा था ना कि लाइक इंग्लिश लोग जो बहुत एरोगेंट होते हैं, सडनली आपको पता चला कि अरे नहीं, दिस पीपल आर वेरी लविंग इन नेचर एंड दे केयर सो मच, राइट. अच्छा, और जब आपके मन में जो गलत फहमियां होती है ना, वो सब दूर हो जाएगी, एंड देन यू विल बिकम द रियल
सिटीजन ऑफ द वर्ल्ड इन ट्रू सेंस, आप वर्ल्ड सिटीजन बन जाओगे। देयरफॉर नेवर लूज एनी अपॉर्चुनिटी टू ट्रैवल। पिछले ध्यान रखना, अब में से बहुत सारे लोगों ने खुद को एक सवाल पूछना है कि मैं मतलब अपने जोगेश्वरी मलाड मुंबई से बाहर गया हूं क्या, या फिर कुछ लोग रहेंगे जो सफल फिदाम पर के लिए कभी महाराष्ट्र से बाहर नहीं गए। कम से कम अपने इंडिया के अंदर 29 स्टेट्स है, जब भी अपॉर्चुनिटी मिलेगा चिल्ड्रन यू कैन ट्रैवल, वेदर इज लाइक नॉर्थ में जाना, वेस्ट की तरफ जाओगे, साउथ में ट्रैवल करना, मीट पीपल एंड देन यू विल रियलाइज चिल्ड्रन हाउ ब्रॉडन योर माइंड इज। एंड वेरी इंपॉर्टेंटली चिल्ड्रन, इफ यू कैन अफोर्ड इन सम स्टेज ऑफ लाइफ यू कैन ट्रैवल द एंटायर वर्ल्ड एंड गेट टू नो द पीपल एंड यू विल बिकम अ वर्ल्ड सिटीजन, आप बनोगे इन अ ट्रू सेंस वी कैन से। देयरफॉर कोई भी अपॉर्चुनिटी मिस मत करना बच्चे लोग, इट विल बी एन एक्सपीरियंस वेल वर्थ टाइम एंड मनी। मतलब आपने जो वक्त डाला है इसमें, जो पैसा डाला है, वो सब आपका वसूल होगा। द वर्ल्ड इज अ बुक, ये दुनिया बच्चे लोग एक किताब है, और जो अपने घर के अंदर ही रहेगा वो सिर्फ एक ही पेज पढ़ेगा, राइट। अगर आप घर से बाहर निकलोगे तो आपको पूरा बुक समझ में आएगा चिल्ड्रन। हाउ नाइसली पुट, दे हैव पुट फॉरवर्ड द आइडिया चिल्ड्रन सी, राइट। अच्छा तो चिल्ड्रन ओवरऑल दिस इज समथिंग रिलेटेड टू योर एक्सपांशन ऑफ आइडियाज वी कैन से। अच्छा तो आप कभी कभी खुद भी बच्चे लोग आप ट्राई कर सकते हैं ना कि हम लोग इन आइडियाज को कैसे एक्सपांड कर सकते हैं करके। तो विल जस्ट राइट आउट वी कैन से चिल्ड्रन, कुछ टॉपिक्स को लेके जब आप जब भी आपका एग्जाम रहेगा तो आप वहां पे भी ट्राई कर सकते हो। मैं भी आपको कुछ टॉपिक सॉल्व करा के दूंगा, नहीं तो आपको कुछ टॉपिक्स का नोट्स वगैरह मैं आपको प्रोवाइड करूंगा कि लाइक आइडियाज को किस तरीके से एक्सपांड किया जाता है, राइट। अच्छा तो चिल्ड्रन फर्स्ट टू चैप्टर्स वी स्टडीड ऑन टू द समिट, फिर फॉर एग्जाम्पल बींग नेबरली, फिर हमने दो पोएम्स भी देखे, चेरी ट्री और द सोवर। अभी मैंने आपको एक्सपांशन ऑफ आइडियाज का टॉपिक पढ़ाया चिल्ड्रन। इन द कमिंग लेक्चर आई विल बी टीचिंग यू अबाउट द हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश ड्रामा, तो टॉपिक अपना नेक्स्ट रहेगा, राइट। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे चिल्ड्रन, थैंक यू वेरी मच एंड सी यू इन द नेक्स्ट लेक्चर, टेक केयर, बाय एवरीवन।